बच्चे देखो मैं तुम्हारे लिए कितनी अच्छी चीजें लाई हूँ। तुम ये स्ट्रॉबेरी केक खा लो और तुम ये पिज्जा खा लो और बेटा तुम ये मैगी खा लो। अरे वाह, स्ट्रॉबेरी केक, इसे खाने में मजा आएगा। रुको बच्चे, तुम सब इन चीजों को मत खाना, ये सब नकली है। ये केक नहीं, ये तो मिट्टी है। अरे ये क्या, मैं तो इसे खाने वाली थी। और जिसे तुम पिज्जा समझ के खा रहे हो वो असल में कॉकरोच है। ओह माय गॉड, मैं तो गलती से कॉकरोच खा लेता। शुक्रिया पुलिस अंकल। अंकल मेरा भी बताओ ये क्या है? लेकिन वो देखने से पहले आप भी अपनी मम्मा से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में आई लव मम्मा लिख दो। अरे ये नूडल नहीं, ये तो कीड़े हैं।